हे गाइस, पहले इंस्टाग्राम रील देखो, उसके बाद इसका फनी कमेंट पढ़ेंगे। लेट्स गो। तू मेरे से प्यार करती है या नहीं करती, ये बता दे तू बस। नहीं, मैं तेरे से लास्ट बार पूछ रहा हूँ, तेरा मेरे से प्यार है या नहीं? तो चलिए शुरू करते हैं। लिप सिंग मैन, ना वाटर प्रूफ मैन। लगता है पानी के नीचे से ज्यादा नेटवर्क आता है। पीछे से वो सोरा मुँह दिया तो सारा प्यार निकल जाएगा।